अगर आपको छींक आने की समस्या यानी कि एलर्जी की समस्या लंबे समय से बनी हुई है, इसके लिए आप काफ़ी सारे उपचार करवा चुके हैं, उसके बाद भी ये समस्या ठीक नहीं हो रही है, तो इसके लिए होम्योपैथी में एक रामबाण दवाई है। वह दवाई है बेसिलिनम 1 पोटेंसी में। अगर आप बेसिलिनम दवाई की 1 पोटेंसी अगर रोज़ रात में लेते हैं 2 ड्रॉप टंग डोज, तो यह दवाई आपकी स्नीजिंग यानी कि छींक आने की समस्या को पूरी तरीके से जड़ से ठीक कर देगी। यह काफ़ी असरकारक दवाई है। मैंने अधिकतर मरीजों को प्रिस्क्राइब की है दवाई, बहुत ही कारगर दवाई है यह।